और मोदी जी हमें हमें शिक्षा दे रहा है, बाहर का चीज को इस्तेमाल मत करो, खुद बाहर का चीज इस्तेमाल करते। अरे है नहीं है, गूगल कर लो, गाड़ी कहाँ कहाँ है बोलो ना, बोलना बंद हो गया। हाँ मोदी से ही अगर ऐसा बोलता, पता क्या बोला, टोपी वाला जो है ना मेरा दुश्मन समझता है। अरे दुश्मन नहीं समझता हूं मैं मोदी जी, आप बड़े पद में बैठे हो, आपको सम्मान करना चाहिए, आपको इज्जत करना चाहिए। आपने क्या बोले थे, सारे जितना मुसलमान महिला है, ये मेरे बहन ने बोला था ना, मैंने बोला मोदी जी बहुत अच्छा है। बस इलेक्शन के टाइम में क्या बोला, मुसलमान की औरत ज्यादा बच्चा पैदा करती है। हाँ ये कौन सी बात है।